केवायसीच्या नावावर होणारी फसवणूक टाळण्यासाठी सतर्कता बाळगा अमरावती जिल्हा ग्रामीण पोलीस अधीक्षक विशाल आनंद यांची माहिती केवायसी सी म्हणजे नो युअर कस्टमर नियमांतर्गत ग्राहकाची माहिती सरकारी फोटो आय डी करणे के करणे केवायसी करणे ही रिझर्व्ह बँकेच्या नियमांना अनुसरून सर्व बँका म्युच्युअल फंड सर्व फायनान्स कंपन्या आणि दूरसंचार कंपन्या यांना लागू आहे बँका म्युच्युअल फंड फायनान्स कंपन्या आणि दूरसंचार कंपन्या ठराविक काळानंतर के वाय सी अद्यावत करण्याची मोहीम राबवत असतात बहुतेक सर्व खातेदार आणि गुंतवणूकदार यांना याची कल्पना असते मात्र अनेकदा गडबडीत हे काम वेळेत होत नाही समक्ष जाण्यास वेळ नसतो आणि वयानुसार गोष्टी लक्षात राहत नाही या सर्व परिस्थितीचा सा सायबर गुन्हेगार फायदा घेत असून अगदी सहजपणे लोक त्यांच्या जाळ्यात अडकत आहे के नावाखाली येणारे फोन एस एम एस लिंकबाबत सावधगिरी बाळगणे आवश्यक आहे या प्रकरणी फसवणूक टाळण्यासाठी सर्वसामान्य नागरिकांनी काळजी घेताना सर्व अपरिचित फोन एस एम एस लिंक हे खोटे किंवा फसवे आहे हे सर्वप्रथम समजून घेणे गरजेचे आहे कोणती बँक अथवा बँक अधिकारी ग्राहकांना फोन करून के वाय सी अपडेट करा असे सांगत नाही यासोबतच कोणत्याही अपरिचित व्यक्तीला तुमची वैयक्तिक माहिती देऊ नका समक्ष जाण्याचा कंटाळा करू नका असे पोलीस प्रशासनाच्या वतीने नागरिकांना सतर्कता बाळगण्यासाठी वेळोवेळी सावध करण्यासह सा आवाहन सुद्धा केले जाते आहे के वाय सीच्या नावावर फसवणूक झाल्यास नागरिकांनी तात्काळ एच टी टी पी एस डबल स्लॅश सायबर क्राईम डॉट गव्हर्मेंट डॉट इन या संकेतस्थळावर तक्रार नोंदवावी तसेच त्वरित एकोणीसशे तीस पंधरा बावन्न साठ या नंबरवर संपर्क साधावा ही यंत्रणा तातडीने योग्य ती कारवाई करेल येथे फोन करण्याआधी पैसे ट्रान्सफर व्यवहाराचा संदर्भ नंबर ट्रान्झॅक्शन आय डी तयार ठेवावा हा तपशील दिल्यास पोलिसांच्या मदतीने व्यवहार थांबवणे शक्य होते आ, नमस्कार मैं अमरावती ग्रामीण का एस विशाल आनंद आज मेरी तरफ से अमरावती ग्रामीण अमरावती जिल्हा और सारे अपने नागरिकों से जो है विनंती करना चाहूँगा पुलिस के निदर्शन में ऐसी एक बातमी आई है कि साइबर फ्रॉडस्टर साइबर फ्रॉड करने वाले जो आरोपी होते हैं उन्होंने एक नया मोडस अपनाया है जिसमें वो रैंडमली नागरिकों को कॉल करते हैं उनके नंबर पे और केवाईसी अपडेट करने के नाम पे जो है Uh, संबंधित नागरिक uh, जो भी है उनके बैंक अकाउंट डिटेल्स वगैरह एटीएम कार्ड के डिटेल्स एंड आधार कार्ड डिटेल्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा जो है वो उनसे लेते हैं एंड उनके मोबाइल नंबर पे जब ओ सेंड uh, होता है तो वो ओ भी उनसे मान के वो ओ के द्वारा वो उनके बैंक के खाते में से जो है पैसे वगैरह uh, uh, निकाल लेते हैं इसके अलावा भी आपका जो आधार कार्ड डिटेल्स और जो भी बैंक अकाउंट डिटेल्स है ये कॉन्फिडेंशियल है ये प्राइवेसी के हिसाब से आप ही के पास रहना चाहिए ये अगर उनके हाथ में अगर आपने दे दिया शेयर कर दिया तो इसका जो है वो गलत फ़ायदा उठा सकते हैं आपके नाम पे आपके आधार कार्ड के डिटेल्स के ऊपर में जो है ये आरोपी किसी मोबाइल सर्विस के सिम कार्ड्स या किसी बैंक के उसमें बैंक अकाउंट वगैरह जो है ओपन कर सकते हैं और इसके माध्यम से जो है ये आरोपी जो है बाकी के इतर फ्रॉड या गुने जो है करेंगे और जिसके ऊपर से जो है आपका नाम पड़ सकता है क्योंकि आपके अकाउंट के डिटेल्स के बेसिस पे ये बैंक या सिम कार्ड वगैरह खोले गए हैं तो इसी वजह से मेरी विनती रहेगी सारे नागरिकों से कि ऐसा कोई अगर रैंडमली आपको कॉल करके अगर आपसे जो है ये डिटेल्स शेयर करने के लिए केवाईसी के नाम पे केवाईसी डिटेल्स अपडेट करने के नाम पे अगर आपको कॉल करके कोई आपसे कुछ डिटेल्स मांग रहे हैं तो कृपया करके उनको ये डिटेल्स ना शेयर करें एंड आप चाहे तो ये के डिटेल्स अप, अपडेट करने के लिए स्वतः हो के आपके संबंधित बैंक जहाँ पे आपका बैंक अकाउंट है वहाँ पे खुद हो के जाके आप डिटेल्स जो है अपडेट कीजिए वरना अगर ये रैंडमली किसी भी कॉलर्स के साथ में अगर आप डिटेल शेयर करेंगे तो आपका खुद का आर्थिक नुकसान हो सकता है ऐसी मेरी विनंती है तो इस चीज़ को लेके सारे नागरिक जो है आ, सतर्कता आ, आ, बने रखेंगे ऐसी मेरी विनंती है और आशा भी रहेगी थैंक यू जय हिंद धन्यवाद